नमस्कार, मैं गोपाल तिवारी, प्रोजेक्ट सर्वरई आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल तिवारी प्रोजेक्ट में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो गाइस देखें आप लोग, इस वीडियो में आज आप लोगों के लिए हम एक ऐसे बाइक की कॉइल की रिवाइंडिंग के बारे में बताने वाले हैं जो 150 सीसी बाइक की कॉइल है। 150 सीसी बाइक की कॉइल है और यह बहुत ही स्पेशल कॉइल है। बहुत ही स्पेशल का मेरा मतलब कहने का कि यह मोटे गेज से भरी हुई कॉइल है और 150 सीसी होने का मतलब समझते आप कि बहुत ही लोड पावर है बाइक में, तभी तो 150 सीसी बाइक में यह कॉइल लगी हुई है। तो इस कॉइल में जो प्रॉब्लम सामने देखने को आई है वो ये है कि पहले आप कॉइल देखें, बहुत ही मजबूत मोटी कॉइल है। बाहर से देखने में बिल्कुल आपको नई जैसी लग रही होगी ये कॉइल, लेकिन एक्चुअली इस कॉइल में जो प्रॉब्लम हो रही है वो प्रॉब्लम आपकी बैटरी का चार्ज ना होना। बैटरी जब चार्ज नहीं होगी तो आपका सेल्फ वर्क नहीं करेगा। हेडलाइट का जलना बुझना, स्टार्टिंग का लेट होना। तो ऊपर से ठीक ठाक दिखने वाली ये कॉइल प्लेट, गौर से देखें आप, कोई ऐसा खांचा नहीं दिख रहा है जो इसमें जला हुआ हो। इसका वार दिख रहा हो कि ये जला हुआ है, शॉर्ट है, लेकिन फिर भी इसमें प्रॉब्लम आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को आज हम आप लोगों को बीच में रखने वाले हैं कि ये कौन सी प्रॉब्लम है, कहाँ से हो रही। हो सकता है आप सभी लोगों में से कोई ऐसा हो जिसके पास ये बाइक हो, उसके साथ भी ये प्रॉब्लम कभी आ सकती, तो कम से कम मेरे इस वीडियो के माध्यम से उसको समाधान मिल जाएगा। तो देखें आप लोग, चलिए तो मैं इसके बारे में आपको बिल्कुल क्रीम से A to Z बताने वाला हूँ। पहले हम थोड़ा इससे माइक को सेट कर लेते हैं। हालांकि ऑयल लगा हुआ है हाथों में, क्योंकि मोबाइल इस ऑयल में रहता है, तो फिर भी हम इसको कहीं सेटअप करने या हम इसमें लगाते हैं। ठीक है, तो चलिए अब ये माइक हमारा सेट हो चुका है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस कॉइल में जो प्रॉब्लम बन रही है वह प्रॉब्लम, ये जो वायर आप देख रहे हैं, ये ऊपर से ठीक ठाक दिखने वाले वायर अंदर से पूरा ये चिपके हुए हैं, इनका इंसुलेटिंग हट गया है। जब किसी भी कॉइल का इंसुलेटिंग हट जाता है तो वो कॉइल 50% से भी कम रेशियो में वर्क करती है और आउटपुट के मामले में ज़ीरो हो जाता है उसका करंट। तो यही इस कॉइल में प्रॉब्लम है कि इसके अंदर के ये ठीक ठाक दिखने वाले ऊपर से वायर अंदर से चिपके हुए हैं। जब कोई भी वायर चिपकता है तो ये मान लो कि वो बॉडी के संपर्क में आ जाता है, ये इसकी जो बॉडी होती है। जबकि इसके जो दो कनेक्शन आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्रेश है। इन दोनों कनेक्शन में से किसी भी कनेक्शन का बॉडी से कोई अर्थिंग नहीं है। बाहर सीधे जाके ये सॉकेट पर बाहर आपके यहाँ पर निकलते हैं दोनों वायर। ये देखें आप लोग, यहाँ पर ये दोनों वायर निकलते हैं आपके, ये आपका दोनों वायर इसके ऊपर आए हैं आपके, वाइट दोनों वाइट वायर आए हुए, यही वो मेन वायर हैं। ये देखो दोनों वाइट वायर दिख रहा है आपको, ये दोनों ऊपर इसमें आए हुए हैं। जबकि ये दूसरा वाला सॉकेट है ये आपका पिकअप कॉइल का है। मैं आप लोगों को एक जानकारी दे दूं, किसी भी बाइक में यदि ये पिकअप कॉइल अगर आपकी ख़राब होगी तो प्लग पर करंट नहीं आएगा। पूछो क्यों? कि CDI जो हमारी होती, तो CDI में एक ऑसिलेशन सेक्शन होता है। ठीक है, ऑसिलेशन सेक्शन का मतलब उसमें कुछ ट्रांजिस्टर्स, कुछ PF, हाई वैल्यू के PF लगे रहते हैं, क्योंकि उसमें AC जनरेट होता है, AC पल्सेट होता है। तो उनमें जो ट्रांजिस्टर्स लगे रहते हैं, उन ट्रांजिस्टर्स की बेस वाइसिंग को, यानी कि ट्रांजिस्टर्स की ड्राइव को जो करंट मिलता है वो ये करंट आपका पिकअप कॉइल से जाता है। क्योंकि उन ट्रांजिस्टर्स को AC करंट नहीं मिलता, पिकअप कॉइल से DC करंट जाता है। किसी भी मैग्नेट को हम समझें अच्छी तरह से, आप किसी भी मैग्नेट को यानी चुंबक को हम किसी चुंबक की कॉइल के ऊपर से अगर हम घुमाएंगे, यानी कि ये आप देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं ये कॉइल है, पिकअप कॉइल है, इसमें ऑलरेडी मैग्नेट होती है। मैं आपको कोई स्क्रू ड्राइवर्स में लगा कर दिखाता हूँ, इसमें ऑलरेडी मैग्नेट होती है। देखें आप लोग, देखा आप लोगों, इसमें ऑलरेडी मैग्नेट होती है। ठीक है, और इस छोटी सी मैग्नेट के ऊपर ही, इसमें कुछ वायर के टर्ने लगे रहते हैं और वो कनेक्शन आपके यहाँ बाहर निकलते हैं दोनों छोर उसके। ठीक है, तो इसमें ऑलरेडी मैग्नेट होती है। तो समझें आप लोग, किसी भी मैग्नेट के ऊपर अगर यदि मैंने कॉइल बनाई है, उस
कॉइल जो बनाई है उस कॉइल को हम 2 कनेक्शन से बाहर आपके पॉइंट निकालेंगे। लेकिन किसी मैग्नेट पर यदि मैंने कॉइल बनाई है, उस मैग्नेट पर ऊपर से, यानी ऊपर से मतलब समझ रहे, मैग्नेट के ऊपर से मतलब मेरा कहने का ये है कि ये जो आपकी पिकअप कॉइल लगाई जाती है, तो जो आपका कटोरा होता है, मेरा कटोरा मतलब कहने का जो हमारा कटोरा होता कौन सा, जो आगे पल्ले में, यानी कि जो पीछे साइड में जो बाइक के पल्ला लगा रहता है, ठीक है, उस पल्ले में जो कटोरा तो एक मैग्नेट होता, बहुत पावर मैग्नेट होता। तो ये क्या होता है, जो मैग्नेट आपका राउंड वे में होता, गोल मैग्नेट, तो ये पिकअप कॉइल आपकी कहाँ पर लगाई जाती है कि जो कटोरा उसका बाहर का जो सरफेस है, बाहर का सरफेस का मतलब समझते हैं आप। हम आपको थोड़ा सा एक हिंट दे दें, मैं आपको एक जनरल उदाहरण देने वाला हूँ। जैसे ये टेप है, ठीक है, समझ अच्छी तरह, ये टेप है, तो ये आप टेप ना माने, इसको आप मैग्नेट माने। तो ये जो मैग्नेट है आपकी, ये मैग्नेट को यदि मैं इस कॉइल के, ये कॉइल का मतलब जिसमें ये आपकी पिकअप कॉइल बोलती है, इस कॉइल को जिसमें आपका मैग्नेट के ऊपर कॉइल बनाई गई है, इस मैग्नेट को, यानी कि सपोज अभी टेप है, लेकिन मैं मानता हूँ, मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ये टेप है, लेकिन ठीक है, माना कि ये मैग्नेट है। तो ये मैग्नेट का जो बाहरी हिस्सा है ऊपर वाला, ये वाला, इसको हम ऐसे रोटेट कराएंगे, कैसे, ये पिकअप कॉइल ऊपर से ऐसे तेज़ी से ऐसे रोटेट कराएंगे, तो इसमें जो करंट जनरेट होगा वो कौन सा होगा, आपका AC करंट हो, सॉरी DC करंट होगा। यानी कि हमने उस पिकअप कॉइल के ऊपर से हमने मैग्नेट को रोटेट कराया है। तो किसी भी पिकअप कॉइल के ऊपर से जो मैग्नेट हमारी बाइक में रोटेट होती है, तो वहाँ पर कभी भी देख लेना आप DC करंट मिलेगा। किसी LED को आप जलाएंगे यहाँ पर किक लगाने के बाद में, तो LED आपकी सीधी नहीं जलेगी, उसकी आपको पॉइंट को बदलना पड़ेगा। पॉइंट का बदलने का मतलब जो ग्रीन वाला ये आपका माइनस का होता है, और जो ब्लू वाला वो आपका प्लस का होता है, ठीक है। और ये जो टेप, यानी कि ये माना कि ये आपकी मैग्नेट है, और इस मैग्नेट के हमने अंदर किसी, ये तो समझे, जैसे ये पूरी कॉइल है, अब ये पूरी कॉइल है, तो इस कॉइल के ऊपर से हम चुम्बक को घुमाएंगे, समझो हमारी बात, इस कॉइल के ऊपर से हम चुम्बक को ऐसे करके घुमाएंगे, तो यहाँ पर जो करंट मिलेगा वो AC करंट होगा। अच्छी तरह से अपने दिमाग में बैठा लीजिए, डायनामो पैटर्न सिस्टम होता है करंट प्रोड्यूसन का, अंडरस्टैंड। किसी भी कॉइल के ऊपर से अगर हम मैग्नेट को रोटेट कराएंगे, तो उस कॉइल से जो करंट जनरेट होगा वो AC करंट होगा। और किसी मैग्नेट के हम ऊपरी सिरे पर, यानी ऊपरी परत पर अगर हम किसी कॉइल के ऊपर घुमाएंगे, जो चुंबक के ऊपर बाइंड की गई हो, वहाँ पर DC करंट होता। तो यही रीज़न है कि इस पिकअप कॉइल में जो करंट मिलता है बाइक में, वो DC करंट मिलता, AC करंट नहीं मिलता है। तो यदि इस बाइक में पिकअप कॉइल अगर आपकी गड़बड़ हो जाएगी, शॉर्ट हो जाएगी, तो आपका जो ड्राइव है, फ्लाई बैक पल्सेज हैं जिसको हम ड्राइव कहते हैं, वो आपका CDI में नहीं पहुंचेगा, वो करंट आपकी CDI ऑन नहीं होगी, और अगर वो ऑन नहीं होगी तो हाई टेंशन पर वो करंट नहीं भेजेगी, और हाई टेंशन पर वो करंट नहीं जाएगा, तो आपके बाइक की जो प्लग में, फ्लेम के रूप में नीला जो करंट मिलता है वो आपको नहीं मिलेगा। तो ये दोनों एक दूसरे के साथी हैं, ये और प्लस ये दोनों वर्क करेंगी, तो आपकी बाइक रोटेशन से चलेगी। जबकि देखा गया है कई गाड़ियों में खाली पिकअप कॉइल आप लगा दें, और एक जो पतले तार की ऐसी आपका कहते हैं स्टार सिटी बाइक होती है, उसमें खाली एक कॉइल भरी जाती है पतले तार से, और दूसरी वाली आपकी ये पिकअप कॉइल है। बाकी पूरा आप ये खांचे फ्री कर दें, पूरे ये कनेक्शन निकाल दें, वायर निकाल दें, लेकिन किक लगाने पर आपकी बाइक स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि उस बाइक में आपका पिकअप कॉइल का करंट ड्राइव के रूप में CDI में पहुंच रहा है, और जो एक कॉइल जो आपकी पतली तार से भरी जाती है, उसमें आपका हाई बूस्ट करंट जनरेट EMF प्रोड्यूस पहुंचेगा, वो करंट आपका CDI में पहुंचेगा, और हमारी बाइक स्टार्ट होगी। बाकी अदर जो कॉइलें होती हैं, ये कॉइलें सिर्फ इसलिए लगाई जाती हैं कि हमारी बैटरी को कौन चार्ज करेगा, इंडिकेटर को कौन जलाएगा, हेडलाइट को कौन जलाएगा। तो ये जो मोटे वायर की गेज की कॉइल भरी जाती है, इनका सिर्फ एक ही वर्क होता है, एक ही इसका प्रिंसिपल होता है कि बैटरी को चार्ज करना, और हेडलाइट की जो हेडलाइट होती है बाइक में उसको ऑन करना। समझे हमारी बात आप। तो आज हम आपको इस वीडियो में बहुत ही डीपली नॉलेज देने वाले हैं, और आप समझ लीजिए। जबकि ये जो कॉइल आप देख रहे हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बाइक की कॉइल यामा FZ बाइक, समझ रहे हमारी बात, यामा FZ बाइक की कॉइल है।
जो 150 सीसी की बाइक होती है, बहुत पावर रेट बाइक होती है, बहुत पावरफुल बाइक होती है, उसकी ये कोयल है। तो मैं अब क्या करूँगा, इसको मैं बता दूँ आपको, क्योंकि मैंने आपको पूरा सारांश बता दिया है कोयल का, लेकिन हम इसको दोबारा अभी भरने वाले हैं, तो भरेंगे भी। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको क्रेम से खाली करना पड़ेगा ऐसे, और हम इसको पूरा खाली करेंगे। खाली करने के बाद में इसको हम रिवाइंड करेंगे कोयल को। अभी आपको दिखाएंगे। ऊपर से ठीक ठाक दिखने वाली कोयल, अंदर से ये देखें पूरी चिपकी हुई है। आप भी देख रहे हैं पूरा काला है कोयल, अंदर से पूरी जल चुकी है कोयल। ये देखें पूरी उधरी हुई कोयल, ये कहाँ से वर्क करेगी। पूरा इसका इंसुलेटिंग देखो पूरा निकल रहा है। तभी तो कई बाइकों में क्या होता है कि हमारी जो बाइक के मालिक हैं वो नहीं समझ पाते हैं, वो ऐसे अंधेरे में चलते रहते हैं, कम रोशनी में चलते रहते हैं, लेट स्टार्टिंग में भी बाइक को रखते हैं, और जो एवरेज होता है बाइक की, और एवरेज सही नहीं मिलता है। तो जबकि उनको हर समय पर साल 6 महीने के अंदर किसी अच्छे मैकेनिक के पास जाकर कोयल प्लेट को चेक कराना चाहिए। देखें पूरी चिपकी हुई कोयल निकल, ऊपर से ठीक ठाक दिखने वाली कोयल कितनी बिल्कुल डैमेज है। तो इस कोयल को रिवाइंड करने के लिए आपको जो वायर गेज देख रहे हैं आप, ये वायर गेज का आपका जो पावर है, जो नंबर है उसका, वो आपका है 20 नंबर, समझ रहे। ये 20 नंबर का वायर गेज है, क्योंकि मोटा वायर गेज इसलिए लगाया गया है बाइक की कोयल प्लेट में, क्योंकि बाइक की जो कोयल प्लेट है वो 150 सीसी की है। जितनी ज़्यादा 150 सीसी की बाइक होगी उतनी कोयल प्लेट में मोटा तार इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बैटरी को उससे चार्ज करना है, हेडलाइट को उसको जलाना है। तो आप समझ लें, इस कोयल को पूरा हम खाली करेंगे। उस कोयल के भरने का मेथड ये क्लॉक बाई एंटी क्लॉक बाइक के हिसाब से ऊपर टर्न आप या तो काउंट कर लें, अगर आपको काउंट करना आता, आपको काउंट नहीं करना तो पूरा तार आप बिल्कुल बाहर कर लें, उसका वेट करा लें। लेकिन वेट कराने से आप कंफर्म नहीं हो पाएंगे, क्योंकि किसी स्लॉट में आपके टर्न ज़्यादा हो जाएंगे, किसी स्लॉट में आपके टर्न कम हो जाएंगे। तो जिस स्लॉट में आपके टर्न ज़्यादा हो जाएंगे उस स्लॉट में जो ईएमएफ बनेगा वो आपका कम बनेगा। जिसमें कम भर्ती हो जाएंगे तो उसमें वो कोयल ईएमएफ ज़्यादा बनाएगी, वही खांचा, वही स्लॉट आपका हीट होगा, और हीट होने से वो खांचा आपका जल जाएगा। तो इसका जो बैलेंस है इसका बिल्कुल इक्वल होना चाहिए। अगर एक स्लॉट में आपकी 80 टर्न है तो पूरी सारी कोयल में 80 टर्न होना संभव मानी जाती, तभी आपकी ये कोयल वर्क करेगी। तो मैं इसको खाली करने वाला हूँ। खाली करने के बाद में हम आपको एक झलक ज़रूर दिखाएंगे कि ये वही कोयल अच्छी तरह से आप पहचान लें। इसको मैंने दोबारा रिवाइंड किया गया है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से थोड़ा निवेदन करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन जरूर पुश करें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट जानकारियां लेता हूं। मैं तिवारी प्रोजेक्ट पर ही सभी को अपने वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार सभी लोगों को। तो गाइस देखें आप लोग, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, इस कोयल को हम खाली करने जा रहे हैं। यही वो यामा FZ कोयल है 150 सीसी। तो देखिए ये पूरी खाली हो चुकी है। इसमें इतना ये जला हुआ वायर आपका निकला हुआ, ये इसकी पूरी बोबन है, बिल्कुल खाली है। इस कोयल को अब हम दोबारा रिवाइंड करेंगे, दोबारा भरेंगे। इसके बाद हम आपको दिखाएंगे बिल्कुल नई जैसी कोयल हो जाएगी, जबकि इसमें ये वाला वायर आपका 20 नंबर गेज का वायर निकला हुआ है। इसी गेज के वायर से हमने इसको रिवाइंड करने का सोचा है, क्योंकि जो वायर कोयल में निकलता है उसी वायर से कोयल को रिवाइंड किया जाता, नहीं तो उसका डाटा चेंज हो जाएगा और स्टार्टिंग में बैटरी चार्जिंग में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आ जाती है। तो देखें आप लोग, पूरा जला हुआ वायर है, बिल्कुल बोबिन खाली है। चलिए मैं इसको अब रिवाइंड करने जा रहा हूँ। तो मैंने रिवाइंड का तरीका आप लोगों को बताया, क्लॉक बाई एंटी क्लॉक बाई से पर टर्न 80, यानी कि क्लॉक बाई एंड एंटी क्लॉक पर स्लॉट 80 टर्न आपको उसमें फीड करना है, टर्न डालना है, और ये कोयल आपकी वर्के तैयार हो जाएगी। इसका कोई भी बॉडी से अर्थिंग नहीं होता, सिर्फ दोनों वायर ये आप देख रहे हैं, दोनों कनेक्शन बाहर निकलते, बॉडी से इसका कोई संबंध नहीं होता है। तो चलिए मैं इसको रिवाइंड करके आपको दिखाता हूँ। तो देखें आप लोग ओपन कोयल कैसी लग रही है आपको। तो गाइस देखें आप लोग, ये कोयल पूरी खाली हो चुकी थी। इसका निकला हुआ वायर आप देखिए, बिल्कुल रखा हुआ है, काला पड़ चुका था, पूरा अंदर से चिपक चुका था, इंसुलेटिंग इसकी निकल चुकी थी। इसको दोबारा रिवाइंड किया गया। तो देखें आप लोगों, बिल्कुल नई जैसी ये कोयल देखने में लग रही, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे आज पैकेट से ही इसको निकाला हो। बिल्कुल फर्स्ट क्लास ये बिल्कुल वाइंड की गई है। अब ये प्रॉपर
इतना वर्क करेगी अच्छा, जैसे कि जो नई कोयल अच्छा वर्क करती है, ठीक उसी प्रकार ये बढ़िया सी वर्किंग करेगी, बढ़िया हेडलाइट जलाएगी, बैटरी चार्ज करेगी। इसमें अब कहीं कोई किसी भी प्रकार का कोई डिफेक्ट बाकी नहीं रह गया। तो ये यामा की कोयल है, और यामा की जो बाइक की ये कोयल है वो 150 सीसी बाइक है। कभी भी किसी भी प्रकार की आप लोगों के बीच में कोई ऐसी समस्या आ जाए, किसी भी गाड़ी की कोयल प्लेट यदि ख़राब हो जाए, तो हमारे वीडियो के माध्यम से आप उसको दोबारा रिवाइंड कर सकते हैं। तो देखिए, आज हमने इस यामा FZ बाइक की 150 सीसी बाइक की कोयल प्लेट को दोबारा रिवाइंड किया है। तो देखा आप लोगों ने, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं आप लोग कि हमारा आप लोगों को वीडियो कैसे लगते हैं, हमारी टेक्नोलॉजी आप लोगों को कैसी लगती है।